प्रमुख मार्गाने पदसंचलन करण्यात आले पोलीस निरीक्षक सचिन सानप सोबत रॅपिड ॲक्शन फोर्सचे सहाय्यक पोलीस आयुक्त स्वातंत्र्य कुमार रमेश वर्मा रॅपिड ॲक्शन फोर्सचे निरीक्षक नितल पाल रणविजय कुमार पोलीस ॲक्शन फोर्सचे जवान आधुनिक साहित्यासह सहभागी झाले होते तर पालरा स्टेशनचे कर्मचारी उपनिरीक्षक देवरे सुनील साळुंके सुनील पवार कॉन्स्टेबल रावते बापू पाटील पोलीस कर्मचाऱ्यांसह पथसंचलन करून सांगता करण्यात आली रैपिड एक्शन फोर्स के अधिकारी कायम मनाने रहे एक खास रिपोर्ट मुंबई स्थापित बटालियन से यहाँ पर आया हूँ यहाँ पर मेरी एक प्लाटून के साथ में कुछ 75 फाइव के साथ में यहाँ पर हम प्रेजेंट हैं हमारा जो ओवरऑल कमांडर हैं वो हमारे कमांडेंट श्री आर डब्ल्यू दावा सर हैं उनके तहत उनकी, उनकी निगरानी के तहत यहाँ पर एक हफ्ते का जो साप्ताहिक कार्यक्रम है कैमलाइजेशन का उसके तहत हमें यहाँ भेजा गया है आज मैं परवला पुलिस स्टेशन में आया हूँ यहाँ पर आने का जो मुख्य उद्देश्य है यहाँ के बारे में जानकारी एकत्रित करना यहाँ के यहाँ के पुलिस स्टेशन का सहयोग लेते हुए यहाँ के आसपास के मोहल्ला या फिर यहाँ के अलग अलग धर्म अलग अलग जाति के जो रहते हैं उनके बारे में पता करना मैं बता दूँ आपको ये आर है इसका जो मुख्य इसका मुख्य उद्देश्य दंगा या दंगा जैसी स्थिति से निपटाना निपटारा करना है तो अगर दंगे ऐसी स्थिति से निपटना है तो हमें सही तरीके और सही समय पर कैसे रिएक्ट करना है इसके तहत तो एक फेमराइजेशन का कार्यक्रम कराया जाता है सही तरीके का अर्थ है यहाँ के लोगों के बारे में हमें जानकारी सही तरीके से मिले यहाँ के यहाँ के रोड ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या है यहाँ पर, पर नियरेस्ट पुलिस स्टेशन यहाँ का नियरेस्ट रेलवे स्टेशन नियरेस्ट बस स्टॉप किस तरीके से हम इमीडिएट रिएक्ट करें इसके तहत हमें यहाँ भेजा जाता है ताकि हम उस स्थिति का निपटारा कर सकें जिसके लिए हा, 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 हमारे पास जो है तीन एलिमेंट होते हैं मैं आपको बता दूं कि मेरे साथ जो है यहाँ पर आरसी एलिमेंट खड़ा है गैस एलिमेंट खड़ा है और रावल एलिमेंट खड़ा है ये सिचुएशन के अकॉर्डिंग कैसे रिएक्ट करना है हम इनको इस्तेमाल करते हैं जिससे भीड़ पर पूरी तरह से नियंत्रण पाया जा सके आप पूरे जिले के अंदर छः दिन से या आए तो आप काका से घूम के इधर ही पहाड़ों के तो। सिर्फ जलगांव जिले में आएगा सिर्फ जलगांव जिले में आया जलगांव जिले के तहत हमने कई पुलिस स्टेशन कवर किया है जिसके तहत जलगांव शहर और वहां का एमआईडीसी इलाका और उसके बाद कल भुसावल बाजार पेट का इलाका और आज रोला पुलिस स्टेशन के अंतर्गत हम आए हुए और बाकी बाकी और बाकी तालुका एक हफ्ते का कार्यक्रम है जितना कार्यक्रम चले उसके बारे में जानकारी करना और वहाँ के जो आ, क्या कहते हैं आपका ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट सिस्टम सब जानकारी एकत्रित करके हम इसको तो अपने डाटा को अपडेट करते हैं ताकि हम इमीडिएट हेल्प कर सके सिविल पुलिस जिला पुलिस बल का या बात तो मैं हो सकता आज आप लड़े रैपिड एक्शन फोर्स शीघ्र कृपी दाला जी एक सौ दो बटालियन एल जी जी टुकड़े एस पी साहब इंचार्ज ईशा ने संवेदनशील एरियातून रूट मार्च करण्यासाठी आज या ठिकाणी दाखल झालेली आहे त्या अनुषंगाने मान्य एस पी साहेब यांच्या आदेशानुसार आज हे तुकडीचं या ठिकाणी आगमन होताच दुपारी अडीच वाजल्यापासून आम्ही पारोळा शहरातील संवेदनशील असलेल्या ठिकाणी बाजारपेठ नगरपालिका बालाजी चौक रथगल्ली मंदिर चौक पुरेशी मोहल्ला अशा वेगवेगळ्या ठिकाणातून आज आम्ही रूट मार्च घेता घेतला आणि जनतेला एक प्रकारे दाखवून दिलं कुठल्याही पद्धतीचा कम्युनल राईट होईल आणि त्याला अनुसरून अत्यंत चोख अशा पद्धतीनं जे शीघ्रकृती दल आहे ते आम्हाला निश्चितच मदतीस येईल येईल आणि त्या बाबतीमध्ये कुठलीही शंका राहणार नाही असं आज आम्ही आमच्या या मार्चच्या माध्यमातून जनतेला आणि समाजातील काही जे घटक असतील त्या घटकांना या माध्यमातून आम्ही दाखवले